खुशामदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अमाम और मैं हूं शहजाद रजा। दो हफ्ते से ज्यादा गुजर गए कि फलस्तीनियों की नस्ल कुशी जारी है। 700 से ज्यादा मासूम फलस्तीनी अब तक शहीद हो चुके हैं और यह सिलसिला जारी है, लेकिन इसमें रुकने का नाम नहीं। कुछ सीज फायर कुछ थोड़े देर के लिए हुई, जिसमें ह्यूमैनिटेरियन काम शुरू किया गया, लेकिन उसका भी जो रिस्पॉन्स था वो कोई खासा अच्छा सामने नहीं आ रहा। क्या वजह है कि आलम इस्लाम जो है वो इस पर चुप है, खामोश है, या वो रिस्पॉन्स जो होना चाहिए वो नहीं है? जिंदा कौमें अपने मुफादात का तहफ़ करती हैं, बल्कि अगर दुनिया भर में कहीं भी कोई जुल्म ज्यादती हो रही हो तो उसका जवाब भी मौसर अंदाज में दिया जाता है। अक्सर लोग ये बात कर रहे हैं कि जुल्फ़कार अली भुट्टो, सोकारनो और नासिर जमाल जैसे लीडर जो मुसलमानों में कभी थे वो अब बहुत ज्यादा याद आ रहे हैं। तो क्या रिस्पॉन्स होना चाहिए था और वो नहीं आया? और अगर खाली बात की जाए कौमों के दरमियान, स्टेट रियासतों के दरमियान ताल्लुकात की, वो अपनी जगह, लेकिन इस किस्म की जो एक क्राइसिस है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस वहां पे गाजा में डेवलप हो रहा है, उस पर शायद ही कोई दुनिया का इंसान हो उसको जस्टिफाई कर सके। लेकिन बहरहाल ये सिचुएशन हमारे सामने है, इसी पर आज बात करेंगे और दीगर पाकिस्तान से मुतालिक जो हमारे सामने कुछ मसाइल हैं उस पर भी बात होगी। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं रेहम खान, सीनियर एंकर, अपना प्रोग्राम करती हैं, बहुत शुक्रिया आपका, उनके साथ तशरीफ रखते हैं। शहजाद चौधरी साहब सीनियर एनालिस्ट, लिखते भी रहते हैं, अब से थोड़ी देर बाद सलीम साफी भी हमारे साथ मौजूद होंगे और टेलीफोन लाइन पर काबुल से हमारे मौजूद हैं पाकिस्तान में मुतय्यन फलस्तीनियन एम्बेसडर अबू अली वलीद। सबसे पहले एम्बेसडर साहब से आगाज करता हूं। मैनी थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग अस इन द प्रोग्राम मिस्टर एम्बेसडर, एंड वी आर डूइंग दिस प्रोग्राम एंड आई बिलीव दैट वर्ड्स आर नॉट इनफ टू क्रिटिसाइज एंड कंडेम द एट्रोसिटीज ऑफ इजरायली ट्रूप्स इन गाजा। माई फर्स्ट क्वेश्चन इज, आर यू सेटिस्फाइड द वे मुस्लिम कंट्रीज आर रिस्पॉन्डिंग टू द एट्रोसिटी? Of course, the Muslim capitals, it's different from one capital to another. I'm satisfied with the reaction of our Pakistani brothers and many of the Muslim countries who had reacted and supported and showed their, you know, support to Palestine and the Palestinians. But let me a little bit talk about the ceasefire which took place this morning, 8 o'clock this morning Palestine time, and the Israeli aggression continued 1 hour before the ceasefire. The Israelis attacked a whole family in Khan Yunis, and there were 16 shaheeds this morning. So the Israelis continued, although it's a 12-hour ceasefire from 8 a.m. to 8 p.m. tonight, but I don't think the Israelis will stop their attacks, will stop their crime against our Palestinian people. Mr. Ambassador, yesterday, Mr. you allow me, yesterday, Friday, which was the last Friday of the holy month of Ramadan, many capitals, many Muslim capitals, many countries around the world, the people around the world had shown their support to Palestine, and they were demonstrating on the streets as a support to Palestine. I appreciate all of that, but still, the governments, the international communities, powerful countries must manipulate the pressure on Israel to stop its aggression. Mr. Ambassador, of course, as I told you in my opening statement, that words are not enough to condemn the atrocities of Israeli troops. But at the same time, do you think that whatever is happening, I mean, I'm not saying that it's because of the reaction, whatever Hamas was doing over there, but how complicated is the situation given the fact that Hamas is also doing what many people believe must not be done at the first place? My dear brother, the issue is not Hamas, the issue is not Fatah, the issue that all Palestinians are targeted to this Israeli government, this Israeli army, all Palestinians, civilians. If you still look to the figures, the number of casualties, we passed more than 900 shaheeds so far. Majority of them, 77% of them are civilians, are women and children. Exactly. So the Israelis are not distinguishing between civilians and military activists. One last question, Mr. Ambassador. As we say, that situation is really complicated, and you are saying that the response of the international community is not exactly the same what you were expecting, or it has to be. But one last question, that what do you think the end result of all this, and how quickly this catastrophic can be resolved in the near future? Is there any possibility? You know that the U.S. Secretary is in the region, the United Nations, Mr. Ban Ki-moon is in the region, and they are trying to convince, you know, through the initiative they have, to convince the Israeli government, the Israeli Prime Minister,
achieving a ceasefire. And to the main problem, we have to go to the root of the situation. The root of the problem was the siege which has been implemented in Gaza for the last 7 years. Our people, 1.8 million Palestinians, been suffering because of the siege for the last 7 years. So when we talk, the root of the issue is the Israeli occupation. The Israeli occupation to our people, to our land. All right. This is what the international community has to sort out. Well, thank you very much, Mr. Ambassador, for talking to Capital TV. Jaisa ki aapne suna ke Palestinian jo ambassador hain Pakistan mein, Kabul mein hain, wo abhi unko flight nahi mil saki aur wo baat kar rahe the ki kis tarike se humanitarian crisis ho raha hai aur unki agarche wo ye baat kar rahe the ki jo Pakistani hukumat hai uski taraf se jo response unhe mila us pe wo satisfied hain, lekin jo international jo super powers hain, world powers hain, unki janib se jo response aana chahiye tha wo nahi aaya aur kaha ki root cause jo hai is masle ka वो सीज है जो मुहासरा किया हुआ इसराइल ने पिछले 7 साल से और तकरीबन 17 लाख फिलिस्तीनी जो है इस एक मैसूर होकर रह रहे हैं वहां पे। रूट कॉज की उन्होंने बात की, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस बहुत ज्यादा। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद अपने पैनलिस्ट के पास आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। खुशामदीद नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर बात कर रहे हैं फलस्तीन में होने वाले वाकयात की। और ब्रेक से पहले फलस्तीनी एम्बेसडर हमारे साथ बात कर रहे थे, अपनी राय का इजहार कर रहे थे। रेहान, आपने बात सुनी उनकी और उन्होंने बात की कि ये खाली एक कोई सियासी मसला नहीं, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस बहुत बड़ा है। ऑफकोर्स है कि 700 से ज्यादा शहादतें वहां पर हो गई हैं। तो जो रिस्पॉन्स की मैंने बात की थी कि मुस्लिम वर्ल्ड, अगर कोई ऐसी वर्ल्ड एग्जिस्ट करती है, तो उनका वो रिस्पॉन्स एज सच नहीं है जो कि होना चाहिए था। इसकी क्या वजूहत समझती हैं? इसकी वजह यह है कि हम, मेरा ख्याल है, जब कोई नाजेबा मटेरियल आता है, कोई किताब लिख लेता है या कोई कोई तहरीर आ जाती है या कोई कार्टून बन जाता है, उस पर तो हम बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट करते हैं, उसके ऊपर तो हम बहुत ज़्यादा एक्शन लेने की बात करते हैं, हम फतवों की बात करते हैं। लेकिन जहाँ हमारे मुसलमान बहन भाइयों और बच्चों की, सबसे ज़्यादा हमारे बच्चों की शहादतें हो रही हैं फ़लस्तीन में, वहाँ जबकि साल हा साल हम देख रहे हैं कि इस किस्म की एट्रोसिटीज हो रही हैं, वहाँ हम तवक्को ये करते हैं कि वेस्टर्न वर्ल्ड नोटिस लेगा। और हम क्या करें, हम बिजी हैं, उनको तेल सप्लाई करने में बिजी हैं, उनसे हथियार खरीदने में बिजी हैं, उनकी इकोनॉमी को सस्टेन करने में बिजी हैं। हमारी हम अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है, जो मुस्लिम उम्मा का कॉन्सेप्ट है, ये एक बड़ा एक फिगमेंट ऑफ इमेजिनेशन है, इट डजंट एग्जिस्ट। उम्मा का जो माने हैं वो मेरा ख्याल है कि दे बिन लॉस्ट समवेयर इन दिस रोमांटिक कॉन्सेप्ट, क्योंकि उम्मा का मकसद ये होना चाहिए कि आप जो मुतहद हों और जो आपके जहां आपके हकूक पामाल किए जा रहे हों वहां पर आपकी आवाज उठ खड़ी हो, लेकिन आप पेटी पॉलिटिक्स में, आप अपने को बचाने में लगे हुए हैं। अच्छा, एक आपने बात की कि उनसे वेपन्स खरीद रहे हैं, उनकी इकोनॉमी को सस्टेन कर रहे हैं, ये भी बात हुई कि इजरायली प्रोडक्ट्स हैं उनका भी बायकॉट कर दिया जाए। आपके ख्याल में कि वाकई अगर इस तरह का कोई बात हो तो इफेक्टिव होगा या सिर्फ ये कॉस्मेटिक बातें हैं? कॉस्मेटिक की बात नहीं है, बात यह है कि जब आपको पता है कि इतनी ज्यादा, मतलब आपने शुरू में अपने इंट्रो में कहा कि कोई शायद कोई शख्स हो के जस्टिफाई कर सके, अफसोस की बात यह कि इजरायली प्रोफेसर्स, एकेडेमिक्स, इजरायली एम्बेसडर्स जस्टिफाई नहीं कर रहे, नोबेल पीस प्राइजेस की बातें कर रहे हैं। इजरायली एम्बेसडर टू द यूएस, उन्होंने सजेस्ट ये किया कि आईडीएफ को तो नोबेल पीस प्राइज मिलना चाहिए, ही इज ऑन रिकॉर्ड फॉर सेइंग दैट। इजरायली एकेडेमिक ये कह रहे हैं, इतनी अजीब बात कर रहे हैं और कोई उनको क्वेश्चन करने वाला नहीं है कि हमास के जो मिलिटेंट्स हैं उनकी माओं बहनों की इज्जतें लूटनी चाहिए, तब ये लोग रुकेंगे। इस किस्म के कमेंट्स आपके पास वीडियो पे, आपके पास प्रिंट में आ रहे हैं और आपका कोई रिएक्शन नहीं आ रहा। आप सस्टेन उनकी इकोनॉमी को इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप अपनी मोनार्कीज को, अपने आप को सस्टेन करने की कोशिश कर रहे हैं। की आपने बात की, शहजाद चौधरी साहब ये जो बात कर रही है कि जो अरब वर्ल्ड में जिस किस्म का रिस्पॉन्स, और कुछ ऐसे कंट्रीज भी हैं कि जो चाहते हैं कि हमास जो है वो डिसबैंड हो जाए या उसको वो, और मैंने बात की थी कि जो आपके लीडर्स थे, ये नॉन अलाइन मूवमेंट जब स्टार्ट हुई, भुट्टो, सुकर्नो, जमाल नासिर और नॉन मुस्लिम लीडर्स भी इसमें थे, तो अब वो कितनी डीजेनरेशन है? तो आपके ख्याल में अभी तक कोई ऐसा लीडर हमें नजर नहीं आता जो एक स्टैंड बाय कर सके इस सारी सूरत हाल में? शहजाद, मेरी समझ में ये है कि जिस वक्त जो राम ने जो बात की, एक तो वो एस्पेक्ट है जिस तरीके से कि एक ह्यूमैनिटेरियन उसका एक व्यू और नजरिया होना चाहिए था, एक और इंटरनेशनल ऑर्डर जिस तरीके से इवॉल्व किया है ना पिछले 15-20-25 साल के अंदर, बल्कि ज्यादा उससे, उसके अंदर इसने भी एक अजीब किस्म का रवैयों के अंदर तब्दीली लेके आया। मिसाल के तौर पर आपने 1970 की बात की या अराउंड अर्ली 70s की, जहां पर यासर अरफात और जुल्फिकार अली भुट्टो और इस किस्म के लोग थे जिन्होंने नोटिस लिया, जिस किस्म के रिएक्शन थे। देखिए, उस वक्त एक स्ट्रांग लेफ्टिस्ट लिबरलिस्ट सेंटिमेंट था दुनिया के अंदर,
जो कि ह्यूमैनिटेरियन एस्पेक्ट को बहुत इंपॉर्टेंस देता था। वियतनाम वॉर लड़ता था लेकिन वियतनाम वॉर के खिलाफ अपने मुल्क के अंदर एहतजाज भी बहुत करता था। सिमिलरली यूरोप के अंदर आपको इस किस्म की मूवमेंट्स नजर आती थी जो कि ह्यूमैनिटेरियन बेसिस के ऊपर की जाती थी। अच्छा, अब हुआ यह है कि जब से ग्लोबलाइजेशन ने बहुत ज्यादा तरक मतलब उसको होल्ड किया है, दुनिया को पकड़ लिया अपने अंदर, उससे दुनिया का जो मिजाज है वो एक तरह का होता गया है। यानी आज हम ये तो कह सकते हैं कि ठीक है, हमें किस किस चीज का मिसाल के तौर पे आज आप पेप्सी या कोक का अगर करेंगे उसको बैन करेंगे या उसको इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपके अपनी कोई फैक्ट्री कोई शाहदरा के पास लगी हुई या कहीं और बैठी उसका उसका हर्ज होना शुरू हो जाएगा। इस तरीके से इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स इस तरीके से आपस में गड़बड़ हो चुकी हुई है कि और वो ड्राइव करती है तमाम चीजों को। इससे आपके रुझानात आपके जज्बात बाकी कोई फर्क पड़ता है? मुझे याद है कि जब ये कार्टून आए जो डेनिश एक अखबार ने जो ब्लास्फेमस कैरिकेचर्स जो शाया किए थे उसके बाद बहुत सारी कंपनीज थी जिनका सऊदी अरब बाकी कंट्रीज ने बैन किया, उन्होंने कहा कोई मसला नहीं है, बहुत फ्रैक्शन ऑफ जो एक हमारी प्रोडक्ट। देखिए मैं कह रहा हूँ कि ये चीजें ठीक है, एक एहतजाज अपना पहुंचाने का एक जरिया तो है, लेकिन फिलहाल में हम इसके गहराई में जाना पड़ेगा। एक बड़ा इस्लामिक उम्मा का मुस्लिम उम्मा की बात की जाती है, जब से नेशन स्टेट एस्टैब्लिश हुई है नेशन स्टेट ने हैज पुट एन एंड टू द इस्लामिक उम्मा। नहीं, नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट ही है कि डिफाइंड बॉर्डर्स हैं, आप अपनी बॉर्डर के अंदर रहते हो, अपनी अपने मामलात को निभाइए। अफगानिस्तान में जंग होती है, ईरान नहीं कुछ करता, पाकिस्तान तो चलो किसी ना किसी हद तक इन्वॉल्व रहा, लेकिन ये नेशन स्टेट्स की, और हम कहते हैं कि ईरान का रोल बहुत अच्छा था कि वो अफगानिस्तान की जंग में उसका नहीं घुसा जिस तरीके से पाकिस्तान घुसा। तो ये नेशन स्टेट की डेफिनेशन है जो कि जब से स्टार्ट हुआ नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट उसके बाद। तो मेरा मतलब कहने का ये है कि इंटरनेशनल मूवमेंट्स इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स एवोल्यूशन जो है ना लोगों की, उसके अंदर तब्दीलियां आ गई, हम डिह्यूमनाइज हो गए हैं। यानी ये कह लेना चाहिए कि आज का जो इंटरनेशनल ऑर्डर है, चाहे पोलिटिकल ऑर्डर है चाहे वो इकोनॉमिक ऑर्डर है, दो ही ऑर्डर है ना जो एस्टैब्लिश करते हैं, और एक सोशल ऑर्डर जिससे वो फिर फॉर्म होता है इन दोनों चीजों से। ये तीनों के तीनों ऑर्डर डिह्यूमनाइज हो चुके हैं। इस वजह से हमें हैरानी है, हम लोग फॉर एग्जांपल जो उसकी तारीख जानते थे कहते थे कि यार हम तो इस किस्म की रिएक्शन देते थे इन उस जमाने में, तो ये क्यों नहीं आ रहे आजकल? बिल्कुल क्यों नहीं आ रहे आजकल? ये सलीम साफी साहब ने ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया सलीम साफी साहब प्रोग्राम में आने का। यही बात और जो बात कर रहे थे कि फलस्तीन की बात हो रही है, इसके साथ अगर एक तारीख का अगर मुताला करें तो जो डीकोलोनाइजेशन है उसके दो तोहफे लोग कहते हैं कि एक कश्मीर और एक फलस्तीन जो अभी तक हल तलब चले आ रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो एक रिस्पांस की हमने बात की जो होना चाहिए था, अगर मुस्लिम उम्मा की बात करते हैं, बड़ा रोमांटिक सा कॉन्सेप्ट है, तो वो रिएक्शन सामने नहीं आता। पाकिस्तान की भी अगर हम मिसाल लें तो हमारी सियासी जमातें या जितने हमारे ग्रोह हैं बहुत ट्रिवियल इशूज पर भी आपको एहतजाज करते हुए नजर आएंगे। रहे हमने बात की, अगर एक कोई फिल्म भी ऐसी आ जाती है तो पूरी दुनिया में एक आग लग जाती है, लेकिन एक मसला जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो रहा है रिगार्डलेस के मुसलमान है या कोई और है, उस पर क्यों रिस्पॉन्स सामने नहीं आता? न्यूयॉर्क सिडनी और लंदन जैसे शहरों में तो बड़े बड़े जुलूस हमने देखे, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ खास नहीं है, क्या वजह इसकी ख्याल? नहीं, एक तो ये कि जो न्यूयॉर्क और बाकी दुनिया के लोग हैं वो कभी साल में एक दो मरतबा कभी कभार मुजाहरा करते रहे होंगे ना, तो नस्बतन जब इस तरह के मौके आ जाते हैं तो उनके लिए वो काम आसान भी होता है। हमारे यहाँ तो कोई ऐसा दिन गुजरा है कि आपकी सड़कें बंद ना हो, आपका एहतजाज ना हुआ हो? तो एक तो ये है कि जाहिरी बात है कि जो कौम रोज़ाना एहतजाज कर रही हो, आज भी अभी मैं माजरत भी चाहता हूँ मेरी ताखिर की वजह, कुछ सड़कें नवाज शरीफ साहब ने वो मेट्रो के ड्रामे की वजह से बंद की हुई है, 14 को एक और वो हो रहा है, वो पिछले दिनों एक और ड्रामाबाद साहब आए हुए थे। तो एक तो ये कि इधर तो ये रूटीन है, दूसरी बात ये कि आप एहतजाज करेंगे भी ना तो सवाल ये है कि उस एहतजाज का आपके दुश्मन को क्या नुकसान होता है और हमें क्या फायदा हो सकता है? मसलन मैंने इस्लामाबाद की सड़क बंद कर दी या मैंने कराची की सड़कें बाजार बंद कर दिए, तो उसका इजरायली वज़ीर आज़म को क्या नुकसान हुआ और उसका ओबामा को क्या नुकसान हुआ? तो एक तो ये कि एहतजाज के इस वक्त बहुत सारे नए तरीके निकल आए हैं। मसलन एक मुल्क के लिए मेरे शायद दर्जनों मुजाहरों का इतना वो नहीं होगा जितना मेरे दफ्तर खारजा के एक स्टेटमेंट का होगा, जितना यूएन में मेरे रिप्रेजेंटेटिव के उसका होगा। आजकल सोशल मीडिया पे आप दस्तखतों की कोई मुहिम कर सकते हैं कि जिसकी वजह से आपकी कौम और आप उसको नुकसान भी ना हो। आज तो हम इसराइल जैसी क़ुव्वतों के जुल्म सितम के शिकार इसलिए है कि हम मुसलमानों ने अपना ज़्यादा वक्त इस तरह के एहतजाजों में और लड़ने झगड़ने में गुजार दिया, और वो इजरायली बड़ा महजब बन के सिर पे टूपी रख के हाथ में आसा लेके और वो पूरी दुनिया की मईशत पे भी काबिज हो गया, वो लिख पड़ गया, उसने टेक्नोलॉजी हासिल कर ली, उसने ड्रोन हासिल कर लिए, उसने बम हासिल कर लिए। अब जाहिर बात है
कि जो कौम दिन रात मुजाहरे करे वो तो न फिर ड्रोन बना सकती है, न वो टेक्नोलॉजी कर सकती है, न मईशत में आगे बढ़ सकती है। तो आज जो यहूद ने अपने जो अगर दुनिया उसके पंजे में है तो वजह उसकी ये है कि दुनिया की मईशत, दुनिया की मीडिया और दुनिया की जो असली की सनत और इस तरह की चीज़ें वो उनके कब्जे और दस्तरस में हैं। फिर एक और चीज़ ये जो हम उम्मत की बात करते हैं तो आखिरत को अल्लाह ने इसलिए बनाया हुआ है कि इस दुनिया में अदल नहीं हो सकता। अदल जो है ये अल्लाह की अदालत का टर्म है और कंप्लीट अदल सिर्फ इधर दुनिया में जो फैसले होते हैं वो ज़मीनी हकायक और ताकत की तवाजुन की बुनियाद पे होते हैं। ये जिस इदारे से हम अपीलें करते रहते हैं अक़्वामे मुत्तहिदा से, तो क्या वो इंसाफ और अदल के उसूलों पे बनाए? ये कौन सा अदल है कि जिसमें पांच ताकतों को वीटो पावर मिला हुआ है? बाकी अगर दुनिया के 100 ममालिक मिल के भी कोई डिमांड करे लेकिन उधर से एक मुल्क के पास ये हक है कि वो वीटो कर ले, तो बुनियादी तौर पर वर्ल्ड वार के बाद ये इदारा भी जो उस वक्त की बड़ी ताकतें थी तो उनके दरमियान एक तवाजुन को बरकरार रखने के लिए इसको बनाया गया था। तो इसलिए उससे अदल की तवक्को करना ही ठीक नहीं है। लेकिन असल जो हमारे साथ एक ट्रेजिडी हो गई जिसकी तरफ एयरमार्शल साहब ने तवज्जो दी कि इससे पहले जब दुनिया दो ब्लॉकों में तकसीम थी तो अगर एक ब्लॉक की तरफ से बहुत ज्यादती होती अमरीकी ब्लॉक की तरफ से या वेस्टर्न ब्लॉक की तरफ से कैपिटलिस्ट की तो हम दूसरा कुछ अपने मफादात के लिए कुछ उसूल के लिए हम उधर पना लेते थे। वो कोल्ड वार के खात्मे के बाद वो खान अब्दुल अली खान साहब कहा करते थे कि अफगानिस्तान का हमने एक ये सिला किया कि हमने यासर अराफात को इसराइलियों के कदमों में बिठा दिया क्योंकि पहले जो रशियन ब्लॉक था वो नहीं हो सका। अभी भी उधर तो ठीक है, इसलिए जो कुछ है इस वक्त उसके लिए तरीका यही है कि मुसलमान ममालिक या हम में से जिस को फलस्तीन और उसका दुख है दर्द है तो हम अपने आप को यहूद के और अमेरिका के और उनके मुकाबले के काबिल बना दें, बिल्कुल काबिल बना सकें। एक ब्रेक लेनी है लेकिन ब्रेक से जब वापस आएंगे तो रेहान खान से मैं ये सवाल करूंगा कि अपने आप को मजबूत क्यों नहीं बनाया जाता कि ठीक है हर रियासत जो है अपने मफादात का ख्याल रखती है, इसराइल भी रखता है अगरचे उसमें बहुत सारी खामियां हो सकती हैं जो हम पॉइंट आउट कर रहे हैं, लेकिन इसी सवाल का जवाब कि अपने आप को मजबूत हम क्यों नहीं बनाते उस पर बात करेंगे लेकिन एक वक्त के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद, बात कर रहे हैं गाजा में होने वाले मजालिम की। रहम खान सलीम साफी ने बात की ब्रेक पे जाने से पहले कि अपने आप को आप इनविंसिबल क्यों नहीं बनाते, अपने आप को ताकतवर क्यों नहीं बनाते। अगर यहूदियों की बात करें, ज्यूज की बात करें कि उनके साथ भी जो मजालिम होते रहे वर्ल्ड वॉर टू और उससे पहले भी, उसके बाद शायद उनमें रियलाइजेशन आई, उनमें एक नेशन स्टेटहुड का जज्बा जागा और उन्होंने अपने आप को एक नाकाबिले तस्वीर बनाया। तो क्या चीज हमें रोकती है कि अपने आप को इतना स्ट्रांग कर लें कि हम इन मसाइल का शिकार ही ना हो सकें बजाय इसके कि हम बैन करने लग जाते हैं? हमें लैक ऑफ करेज ये हमें रोकती है। हम सोचते हैं कि जो ताकतवर है उसके साथ हम अलाइन कर लें, अपने आप को चिपक जाएं, जिस जहां दोनों हमारे पैनलिस्ट ने भी जहां इशारा किया कि हमें लग रहा है कि कोई ताकतवर है तो उसके हम जेर साया आ जाएं, उनकी दस्ते शफकत में आ जाएं, खुद इनिशिएटिव नहीं ले सकते। ये खौफ है, ये डर है, आपको लगता है कि आप में एबिलिटी नहीं है कि कर सकें, ये गुलामाना जहनीयत है। जो एहतजाज की बात कर रहे हैं सलीम साफी साहब भी और जो शहजाद चौधरी साहब भी बात कर रहे थे, वो उसके भी एक एलिमेंट है। एहतजाज हम करते हैं लेकिन इनफेक्टिव कंप्लेनिंग है, ये इनफेक्टिव प्रोटेस्ट हैं। देखें, एक तो पाकिस्तान में